तो नमस्कार दोस्तों, आज दोबारा आपके सामने पेश हुआ हूँ एक नया वीडियो लेके दोस्तों। अच्छा भाई आप आओ थोड़ा, ये भाई है। भाई आपका नाम क्या है? सागर कुमार। तो भाई ये सागर है, अपने सब्सक्राइबर भाई है। तो दोस्तों इस भाई ने हमको काफ़ी बार मैसेज किया। तो इस जगह यहाँ पे इधर शमशान घाट है जिसको मरघट की बोला जाता है। और भाई यहाँ पे लैंग्वेज में छत्तीसगढ़ भाषा में क्या बोला जाता है? छत्तीसगढ़ी भाषा में हाँ यही जो है अपना मरघट्टी बोलेगा। मरघट्टी, ठीक है। तो कैमरामैन छोटू भाई है। हेलो गाइस। तो दोस्तों आज हम इस जगह के पूरे को लोकेशन पे ही खड़े हैं दोस्तों, और इधर साइड में रोड है। और आज बहुत लेट हो गए हम लोग। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है भाई, यहाँ पे कैसा क्या घटना घटित हुई थी जो आपने हमको कई बार मैसेज करके बुलाया, तो हम आज टाइम लेता है। भैया यहाँ पे थोड़ा जोर से बोल, कैमरे में सुनाई भैया यहाँ पे क्या है, दरअसल ना इधर हम लोग बैठने आते हैं। हाँ हाँ। तो इधर से ना आवाज़ वगैरह आती है। और कई बार देखे हैं कि 4-5 लोग कभी सफ़ेद रंग में कभी काले रंग में घूमते रहते हैं। तो उधर शमशान में वही ना? हाँ इधर ही। अच्छा। और अजीब अजीब तरह की आवाज़ें आती हैं। अच्छा। हाँ, और क्या बहुत सारे ऐसे हैं जो मतलब हम लोग। तो फिर आप लोगों का भी ऐसा कुछ कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुआ ना जैसा ऐसा? नहीं भैया, हम लोग ना उस दिन से जब मतलब 2-4 दिन ऐसे ही देखे कंटिन्यू। हाँ। उसके बाद से हम लोग आना ही बंद कर दिए। चलो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको थोड़ा क्या है दोस्तों, यहाँ पे नेटवर्क की गांव में प्रॉब्लम है। तो आपको मैं नेटवर्क दिखा देता हूँ। तो देखो कितना बज रहा है? इमरजेंसी 12:21 दोस्तों। देखिए हो गया ये कैप्चर हो गया। इमरजेंसी कॉल आ रहा है, इमरजेंसी कॉल्स ओनली। तो दोस्तों चलते हैं आगे। भाई एक बार थोड़ा घुमा दे इधर। गाइस ये देख सकते हो, ये रोड है, ये अपनी गाड़ी खड़ी है एंड अपन चलते हैं आगे। दोस्तों पानी का टाइम है, थोड़ा भाई देख के आना है ना छोटू, थोड़ा देख के आना। जी भैया। थोड़ा नीचे कैमरे में ध्यान रखना, थोड़ा पानी में चाहिए पूरा। तब तो आप लोग इधर देख सकते हैं भाई, क्या करते हैं, खातू वगैरह बनाते हैं ना। अच्छा मतलब वो है। तो दोस्तों इधर कुछ ऐसा है, यहाँ पे क्या है खाद वाद बनाने का सिस्टम। इधर भाई थोड़ा इधर कैप्चर कर देगा। ये है गाइस, देख लाइट सकते हैं। तेज कर दे। ये गाइस कैमरे में अच्छे से कैप्चर नहीं हो रहा। ये क्या पड़ा हुआ है? ये इधर क्या है ना, वो जो गाय वगैरह बोलते हैं ना, मरते हैं ना। अच्छा। इधर ला के वही मतलब। अच्छा हाँ ये तो क्या है ये? अच्छा ये शमशान घाट जाने का रास्ता है क्या? तो दोस्तों यहाँ पे रख के जलाते हैं, कभी इधर यहाँ पे जलाते हैं ना इधर ना दोस्तों। ये शमशान घाट है। ये समाधि बनी हुई है क्या? हाँ जो समाधि दूर है, वो समाधि दूर हो जाएंगे। ठीक है हम आगे दोस्तों ठेस नहीं पहुँचाना चाहते। तो दोस्तों ये भाई का कहना है कि यहाँ से कुछ अजीब व गरीब आवाज़ आती है, कुछ दिखाई देता है दोस्तों। तो इधर एक गांव है घाटीपुर गांव। इन भाई का गांव का नाम घाटीपुर। भैया मेरी बात सुनो, यहाँ कोई पैर नहीं रखेगा, ठीक है? ये पत्थर से जो घेरा बना है। भाई ये क्या है भाई? ये किसी क्या अचानक पड़ी यार, ये बच्चे की समाधि है। समाधि है ये। यहाँ पे है, आपने बताया नहीं कोई पैर नहीं रखा है, मैंने देखा। टेंशन मत लो भाई आराम से। अरे भाई देखो कैसे भाई आराम से भाई। यार कितना डेंजरस जगह है यार गाइस, देख सकते हो यार। देखो भाई हमारे साथ आए भाई यार भाई लगी तो नहीं ना भाई आपको? बारिश के दिनों के कारण। कोई बात नहीं भाई, होता है। भैया थोड़ा देखकर चलना है, इधर वैसे ही गड्ढे बने हुए हैं गाइस, देख सकते हो आप। घुमा दे एक बार, किसी घुमा दे, कुछ है तो नहीं पीछे एक बार। ओके घुमा दे आराम से। दोस्तों यहाँ पे जो शमशान घाट में मर जाते हैं उसके बाद में जाते हैं तो ये हेडपम्प है। तो इसको मतलब इससे हाथ मुँह धोते हैं जब अपने घर जाते हैं दोस्तों। जैसे अपने हिंदी रीति रिवाज में जो आता है। भाई कौन सा लोकेशन है वो जहाँ आपने घूमते हुए देखा हुआ था? हम लोग बैठते हैं वहाँ पास हैं। कहाँ पर बैठते हो? उधर वहाँ पास। अच्छा वो जो चौड़ी बनी हुई है वहाँ पे ना? अच्छा ठीक। तो क्या है ना भैया, कभी इधर से आवाज़ आता है, कभी उधर से।
मतलब बोले जाए तो हम लोग बैठते हैं ना तो हम लोग भी कंफ्यूज हो जाते हैं, कभी इधर आते हैं सुनने के लिए आवाज़। भैया आराम से, पीछे गड्ढा है। भाई ये कुछ नहीं दिया, एकदम शायद कैमरे में कैप्चर हुआ भी नहीं हुआ। इधर कैप्चर करेगा, किधर? इधर भाई, इधर मेरे को कुछ दिखा भाई अभी तक। किधर? इधर वो कैप्चर कर चारों तरफ। कुछ भी तो नहीं है भैया। किधर दिखा आपको? इधर दिखा? इधर से आवाज़ आएगी किधर? भाई क्या आवाज़ आया यार? इधर से ही आवाज़ है। भाई भाई क्या है भाई? आराम से भाई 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 भाई। इधर सामने कैप्चर करो, सामने कैप्चर करो, सामने। ये क्या यार? क्या है यार ये? ये क्या भैया ठीक है? पास नहीं जाना ज़्यादा। रुकिए, देखिए आप जो कोई भी हो, हम आपको कोई परेशान नहीं करेंगे। कोई भी, आप लोग यहाँ पे 3 लोग हैं, हम आपसे निवेदन कर रहे हैं, आपसे हाथ जोड़ रहे हैं, हम आपको कोई परेशान करने नहीं आए। ये भाई ने हमें बताया तो हम आपको सिर्फ नोटिस करने के लिए आए थे। भाई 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 ये बराबर भाई यार, ये तो कितनी खतरनाक जगह है ये, शमशान घाट। ये थोड़ा साइड देख के उधर भी है, उधर भी है ना गड्ढा भैया, देखकर समाधि भी है उधर। भाई भी है, थोड़ा देख करके। भाई यार, यहाँ पे सब जगह समाधि बनी हुई यार, और वो डेंजर गड्ढे यार। यहाँ बैठते हैं ना। हाँ भैया यही बात। दोस्तों, ये भाई लोग यहाँ पे बैठते तो यहाँ से इनको ही आवाज़ आती, कुछ सुनाई देता था। कई बार इन्होंने टॉर्च के उजाले में भी देखा, मोबाइल के उजाले में। भाई दिखाने एक बार। भाई भाई वो दिख रहा भाई, आजा गाइस देख सकते भाई, हो यार, दिख रहा है वो कैमरे भाई, में, सफेद पूरा सफेद कैप्चर हो एकदम। रहा है। भैया ज़्यादा पास नहीं जाना। रुक। स्टॉप, रुक। पास नहीं जाओगे आप। देखिए, आप जो कोई भी हो। कुत्ता भी भौंक रहा है, उसने भी देख लिया उसको यार। भैया भाई अरे यार, समाधि किधर है यहाँ पे? समाधि निकल गया पीछे। भैया वो सामने वो भी है, वो भी है। भैया ये पूरा है समाधि। समाधि है ना, इधर से आ जाओ भाई, अच्छे से यहाँ पे बता दिया। भाई यार, ये गड्ढे देखकर यार मेरी तो फटने लगी है। अभी चिल्ला रहा है भाई, कैमरा उधर मत करना, अभी भी देखने दो कुछ भी। अरे भाई, इधर से आवाज आ रहा है। ये कुत्ता वगैरह भी भौंक रहा है इधर से। भैया कुत्ते भी भौंक रहे हैं यार। अब भाई उधर से आवाज आ रहा है यार, इधर से कुछ आवाज आया है। जब वो भी हेडपंप ना। हाँ हैंडपंप है। वो भी है, लेकिन उतना दूर में क्यों हैंडपंप यार? अरे अरे यार क्या आवाज है इधर? अरे भाई भाई ये भाई, तो भाई यार हैंडपंप की आवाज है यार, इधर ये हेडपंप, उस हेडपंप की आवाज है भाई ये। जैसे आपने हैंडपंप का नाम लिया यार। अरे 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 यार भाई, इधर आजा क्या बज रहा है? भाई। भाई इधर कोई भैया इधर हड्डी पड़ा हुआ है। कहाँ? अरे ये दोस्तों, देखो, किसका हड्डी है ये? भाई ये क्या खतरनाक जगह है ये तो। भैया बहुत भाई, तेज भौंक रहे बैक कुत्ते कर, बैक कर। यार। इधर आवाज क्या आई लेकिन? इधर कैमरे में शायद कैप्चर होगी दोस्तों। भाई आजा भाई, आजा भाई, आजा मेरे साथ आ जाओ। आ जाओ भाई, आप भी आ जाओ भाई हमें दिखा देना। भाई। डरो मत, डर तो नहीं लग रहा है आपको? भाई अबे वो ना हमें भाई, आप टेंशन मत लो, ठीक है? दोस्तों, ये देखिए, किसी की खुद आत्मा के ऊपर हमारा पैर रख गया हो तो गलती से माफ कीजिएगा हमें। दोस्तों अभी इस हेडपंप की आवाज़ आई। दोस्तों यहाँ पे था कुछ। दोस्तों जैसे कुत्ते बराबर पूछो। भैया कुत्ते क्यों भौंक रहे हैं यार? देखिए, आप कोई हो तो हमें थोड़ा जवाब दीजिए, हमसे बात कीजिए, हम आपसे बात करने आए हैं। आपने जो भैया सही बोला था गाइस, इस भाई ने जो बोला था सही बोला था यार भाई। कुत्ते भी भौंक रहे हैं। हाँ? सुन रहे हो ना आवाज? सुन रहा हूँ भैया। भाई पीछे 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 क्या आवाज है? है यार? भाई तू इधर आजा।
भैया भाई इधर से कैप्चर कर दे यार, आराम से। जगह जगह समाधि बनी हुई है इधर यार यहाँ भी समाधि बनी हुई है। भाई इधर से कैप्चर करो, समाधि बनी है। भाई थोड़ा देख के आना छोटू। हाँ भाई सागर मेरे साथ में आ जाओ, मेरे कैमरे के सामने रहो। देखिए आप कोई भी हो प्लीज हमें आप हमसे बात कीजिए, हम आपसे निवेदन कर रहे हैं, आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। भैया दोस्तों शायद आपको कैमरे में क्लियर आवाज़ सुनाई दे रही होगी। दोस्तों यहाँ पे टावर नहीं है, बिल्कुल इमरजेंसी कॉल आ रहा है। 12 दोस्तों पानी भी गिर रहा है, बरसात का टाइम है, 12:31 हो गया है। इधर कैप्चर करते पूरा एकदम सुनसान है। दोस्तों कैमरे में शायद वो होगा, क्या बोलते हैं, पानी गिर रहा है इसलिए थोड़ा कैमरा ब्लर भी हो सकता है, साफ भी नहीं है, तो थोड़ा उसको मैनेज कर लीजिएगा दोस्तों। गाइस मैनेज करना पड़ेगा यार आप लोगों ये को। चप्पल देखो, ये चप्पल देखो यार किसके चप्पल है ये? जो लोग मर जाते हैं ना उनकी चप्पल है ये। यार किसके चप्पल है यार ये? क्या पड़ा हुआ है ये सब? ये चप्पल है यार। भैया हाँ? यार कुछ तो गलत लग रहा है यार मेरे को, बहुत ही ज़्यादा गलत सीन लग रहा है मेरे को। भाई एक सेकंड भाई, उधर से रोड है दोस्तों, उधर से गाड़ी कुछ सोर्स वगैरह है। भाई ले साइड कर दो भाई। अभी कुछ आवाज़ सुनाई दी लेकिन अब नहीं आ रहा ना आवाज़। यार पीछे से अरे! आवाज़। यार पास में से दोस्तों इधर से व्हीकल जा रहा है। भैया हाँ ये क्या पड़ा हुआ है क्या यहाँ पर, पीला पीला सा? दोस्तों जला देते, उसके बाद दोस्तों ये उनके कपड़े पड़े हुए हैं। यार भाई आजा, भाई आजा भैया दूर हट जाओ उससे। भाई समाधि को देख के चलो। भाई गलत चीज़ है भाई वो, भाई दूर हट जाओ। अरे भाई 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 देखिए आप जो भाई आपने बोला था यहाँ पे आवाज आती है, उधर इधर भी आवाज आ रही है। यार भाई ये तो सता रहा है यार हम लोगों को यार। अब नाइट का समय भी है, भाई यार टाइम भी हर तरफ से आवाज़ें आ रही है भाई। ओ भाई साहब, हम लोग तो देखो कि हम लोग तकरीबन 7-8 बजे आते हैं बैठने। भाई पीछे कुछ आवाज आया क्या भैया? हाँ भी आवाज़ आया इधर। ये देखो फिर से लेफ्ट से आवाज़ आई। भैया आगे चलो भैया। अरे अरे क्या आवाज़ आई फिर से इधर? यार अरे भाई इधर कुछ आवाज आया भी। आवाज़ आया ना, मेरे को भी सुनाई दिया। सागर भाई आ जाओ आप भी। देखिए भाई सागर आप सामने आ जाओ मेरे, आप डरो मत। देखिए आप जो कोई भी आप कभी आप हमारे पीछे से आवाज कर रहे हो, कभी आगे से कर रहे हो, ये रॉन्ग है, एकदम गलत हो रहा है यहाँ पे। देखिए हम डरने वाले नहीं हैं, सबसे बड़ा ऊपर वाला है, इससे बढ़कर कोई नहीं है। आपको हम देखने के लिए आए थे। एक बार आपने आपकी मौजूदगी ऐसा ज़रूर करवाया, लेकिन उसके बाद में आप फिर आप हम लोगों को परेशान कर रहे हो, ये गलत है। जब कुछ आवाज़ आता सुनने को, पीछे से आवाज़ आई। पीछे कैप्चर कर भैया कुछ दिखाई दे रहा है मेरे को वहाँ पे। अरे भाई इधर से जो आवाज़ आया भैया, फिर से आवाज़। यार ये हो क्या रहा है भैया, क्या चल रहा है यार, क्या हो रहा है ये, क्या है ये? ऐसे ही होता है भी हम लोग के साथ भी, कभी बैठने आते थे। भाई यार मेरे को तो क्या ही बोलूँ भाई, ट्रस्ट नहीं हो रहा है मेरे को। देखिए हम आपसे हाथ जोड़ रहे हैं, जो कोई भी आप हो, जो भी आप ऊपर वाले की अच्छी, भाई थोड़ा कैमरा कैप्चर करना। हो रहा है। हम आपको नमन करते हैं, हम आपको कोई परेशान करने नहीं आए। दोस्तों अभी पानी का टाइम है, एकदम पानी ऊपर एकदम क्लियर। देखिए जाल दिखा दे भाई, आ जाए इधर से। ये पूरा पानी भरा पड़ा है इधर। वहाँ से पानी एक और जाल है सामने, और ये इस लोकेशन पर वो हमें दिखाई दिया था, ये देख सकते हो भाई। कुछ आवाज़ आया ऊपर से, कुछ आवाज़ आया भाई। देखिए आप कुछ भी हो, कोई भी हो, हमें परेशान मत कीजिए भाई, थोड़ा दूर हो।
भैया क्योंकि दोस्तों मैंने जूते पहन रखे हैं, बरसात के टाइम इसलिए मैं जूते खोल के ऊपर जाने में समर्थित क्यों दोस्तों, कांटे वगैरह है, पानी है, इसलिए मैं भैया हाँ मेरे को ऐसे लगा पीछे से कोई आ रहा है हम लोगों के पास। हाँ वहाँ से पहले दूर हट जाओ, फिर से आवाज़ आए। यार मेरे को बार बार ऐसा क्यों लग रहा है कि हम लोगों के पीछे से यार कोई आ रहा है भाई और कुछ गलत करने वाला है हम लोगों के साथ। भाई आजा कैमरे में आजा। फिर आराम से गड्ढा देखकर चलना। यार बिलीव नहीं हो रहा है यार मेरे को, पहली बार ये हो रहा है मेरे साथ। भाई इधर ऐसे इस हैंडपंप को दिखा दे एक बार गाइस इस हैंडपंप से आवाज़ आई थी। एक सेकंड यार, यहाँ पे बहुत सारे कांटे बिछे हुए हैं दोस्तों, एकदम बड़े बड़े गड्ढे हैं। तो गाइस ये है वो हैंडपंप। इसको अरे यार ये तो डाउन था, मैं बोला था ना आवाज आया था। हाँ। और ये क्या है जो पड़ा हुआ है नीचे? भाई भाई काठी है ये काठी भाई ये तो काठी है भाई, काठी है। लाश ले जाते हैं जिससे डेड बॉडी ले जाते दोस्तों, वो काठी है ये। भाई काठी है भाई ये तो यार। ओ भाई साहब, बैक बैक बैक, वो देखो भाई बैक कर फिर से आवाज आ रही है। कहाँ से आवाज आ रही है यार? उधर भैया मैं बताया था इधर आ जाओ, ग्राउंड फ्लोर पे आ जाओ। अरे देखो थोड़ा आराम से दोस्तों पूरा पानी पानी हो रहा है भाई, इधर कुछ आवाज आ रही है भैया शायद यार वो ना कुछ गलत करने वाला है हम लोगों के साथ। कुछ उधर से भी इधर से भी शायद यार कहीं इस वजह से नहीं आ रहा आवाज, मेरे को भी लग रहा है। हो सकता है है सागर भाई, आप मेरे कैमरे में साथ रहो मेरे। ठीक है फिर देखिए हम आपको कोई परेशान नहीं कर रहे हैं, ना ही हम आपसे डरने वाले हैं। आप हमें दोबारा भैया कुछ आवाज आ रही है इधर से। इधर से, अरे यार ऊपर पेड़ हिल रहा है। अरे भाई क्या कर दोस्तों, हवा शांत, सिर्फ ये टहनी हिल रही है, पानी गिर रहा दोस्तों। भाई भैया कुछ ना कुछ है इधर, भाई आपने बोला था कुछ ना कुछ है, डेफिनेट सही बोला था भैया। हाँ यार मेरे को बार बार ऐसा क्यों लग रहा है कि मेरे पीछे यार कोई चलते चलते मेरा पीछा कर रहा है। यार कोई भी तो नहीं है यार, क्या हो रहा है ये मेरे साथ? इधर मुझे भी कुछ दिखा यार, इधर ये सफेद सफेद है, इधर ला, वो तो उधर लाइटिंग कुछ दूर से उजाला है, यहाँ पे एकदम से कुछ दिखा मेरे को, एकदम ऐसा लगा जाए शायद मेरी आँख का छलावा हो या कुछ और। छलावा भैया, वो हम लोगों के साथ छलावा कर रहा है भैया। ज़्यादा देर रहना प्लीज, हमको कोई नुकसान मत पहुँचाइएगा, सिर्फ आपसे हम बात करने आए हैं। क्या आप हमसे बात कर सकते हो? आप यहाँ पे रात में कई बार दिखाई दिए हो, एक नहीं दो दो तीन तीन चार चार। भाई हाँ। और आपने कमेंट में ये भी बताया था ना कि जो भी उसके पास जानवर जाता है वो उसे मार डालता है, खासकर शाम के टाइम काम में। नहीं कर रहा है इधर यार। भैया इधर ना हाँ भैया करके यार। अभी फेंके जाते हैं हाँ और हम लोग कई बार आके मतलब बैठते हैं ना यहाँ पे, हाँ तो यही दो चार मतलब बातें चलती रहती कि इधर कोई चिल्लाता है, आवाज़ आता है, हाँ इसीलिए हम लोग भी भैया ज़्यादा उठना बैठना नहीं करते इधर। वो तो भाई आप घुमा लोग दे एक बार। बुलाए, इसीलिए इधर आ गए। अरे अरे भाई यार भाई हिल रहा नहीं हाँ भाई, भाई अरे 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 भाई, अरे यार भाई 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 कैप्चर कर क्या? अरे भाई ये हिला वो हिला, भाई हिल रहा, ये हिला भैया, दोनों हिला है अभी। भाई ये हिला और ये हिला, भाई हिल रहा बराबर, भाई कुछ भी नहीं है इधर यार, हमारे आंखों के सामने यार, बाजू में आके यार, और हमें ही दिखाई ना दिया यार। भाई ऐसा तो कभी नहीं हुआ भैया। भाई कैमरे कैप्चर कर दे भैया, हम लोगों को यहाँ से चलना चाहिए। मेरे कैमरा कर भाई इधर दोस्तों,
दोस्तों ये इलाका बराबर भाई इधर पूरा कैप्चर कर दो यार। दोस्तों पानी गिर रहा है, कम पानी गिर रहा है, लेकिन यार ये अपने साथ हो क्या रहा है? मैं बोल रहा हूँ ना यार, बार बार मुझे ऐसे लग रहा है कि कोई मेरे पीछे आ रहा है यार चल के यार, बट है कोई नहीं, और कौन है वो नहीं पता। क्या हो रहा है यार हम लोगों के साथ? कहाँ पे जानवर मार के खींच गया तुझे? इधर साइड में फेंकते गया, इधर भी फेंकते हैं, अब तो इधर वो बन गया है क्या? वही अच्छा। तो जानवरों, दोस्तों यहाँ पे जानवरों को मार के फेंका जाता। दोस्तों ये भाई ने बताया 4-5 कुछ पता नहीं क्या चीज़ है, हम उनको जिंद भी बोल सकते हैं। वो दोस्तों एक साथ घूमते हैं यहाँ पर इस शमशान घाट के अंदर। भाई एक बार थोड़ा कैप्चर कर दे, थोड़ा लाइटिंग तेज करके। भाई इधर से आए, थोड़ा इधर से, इसका थोड़ा इधर भी थोड़ा। भाई यार भाई कैमरा घुमा। यार पानी से आवाज आया। भाई हाँ। इधर आ जा भैया, भाई, ये पूरी डेंजर जगह है। ये क्या भाई कैसे हो रहा है? हाँ दोस्तों मैं आप लोगों से एक बात बोलना चाहता हूँ। दोस्तों जो इंसान जाता है ना इसी जगहों पर, दोस्तों उसी को मालूम चलता है। फिर से आवाज। भाई कैमरा घुमा तो। भाई देखा ना उधर, पता नहीं यार क्या आवाज है, 2 बार आवाज आई इधर। भाई ये क्या? समाधि है शायद ये ये। भाई समाधि बनी हुई है। भाई सागर में समाधि भीतर फंसते, यहाँ से आवाज आया ना इसमें से। हाँ हाँ, ये इधर से कभी आया आवाज। दोस्तों इधर पूरी समाधि यहाँ पर। दोस्तों ये समाधि है, वो समाधि है, उधर वो समाधि है, और दोस्तों गाइस उधर एक समाधि है। दोस्तों 4-5 समाधि यहाँ पर, और शमशान घाट के पास में हम समाधियों के बीच में फंस चुके। दोस्तों हमें हमारे साथ में छलावा कर रहा है कि हमसे वो खेल रहा है हमारे साथ में। आपने भाई जो बोला था एकदम सही बोला था कि 4-5 लोग एक साथ घूमते हैं, इधर चक्कर काटते हैं, लेकिन भाई आज कभी इधर से, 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 कभी तरफ दिया। आपको ये कब पता चला इस बारे में? ये भी हम लोग मतलब ना कितने दिन हो गए? करीब 2 हफ्ते हो गया। अच्छा हाँ, 2 हफ्ते हो गए हम लोग को बंद करे, इधर आए हुए। कैमरे के सामने बोलो थोड़ा भाई, थोड़ा दूर रहना, थोड़ा कैमरे को इसका आईओ से कम कर ले। हम लोग को आईओ से कम कर ले, आईओ से बैठना बंद करे हुए। अच्छा हाँ भैया, 1 हफ्ते तक मतलब ऐसी आवाज़ सुने हम लोग। हाँ। उसके बाद आना ही बंद कर दिया हम लोग। भाई आप लोग भी मतलब डर गए होंगे ना कि यार ये क्या हो रहा है, क्या होता है हम इधर। लोग को भी डर लगता है ना, क्योंकि अचानक से हम लोग ऐसे पहले बार सुने बोले। और ऊपर से यार इसी गांव में ही रहना है ना भैया। चलो यहाँ से भाई एक बार थोड़ा कैप्चर कर दे, क्योंकि यार मुझे है ना इधर कुछ ना कुछ लग रहा है इधर भैया। मेरे को यार ये पूरा इलाका है ना भाई। रुक जा समाधि है, तो समाधि है भाई, समाधि इधर से आ जा। और भाई कैमरा घुमाते हुए लाना, ठीक है? कैमरा चारों तरफ घुमा दे भाई। भाई पानी देख के आना। दोस्तों जो भाई जाएगा ना, जो जाता है, दोस्तों बोलते हैं ना कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं है। दोस्तों आज हमें यहाँ पे एकदम कंकाल रूप में उसका चेहरा दिखा। मैं देखो दोस्तों, रात को पौने 1 बज रहे समथिंग अभी। दोस्तों यहाँ पर नेटवर्क प्रॉब्लम है, मैं इमरजेंसी कॉल आ रहा है ओनली भाई। एक जगह कैप्चर कर देता हूँ, इमरजेंसी कॉल आ रहा है ओनली। देखो इमरजेंसी कॉल आ रहा है, मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ। अरे
ओनली इमरजेंसी 12:47 रास्ता दोस्तों, रात के 12:47 मतलब 12:45 बजे से ज़्यादा हो गए। ये दोस्तों अपन अपने हिंदू समाज में अंतिम संस्कार के लिए ले जाते हैं इंसान डेड बॉडी को, वो काठी है, काठी बोली जाती है, बांस की काठी है। ये हेडपम्प अभी मूव किया था, हम उधर थे, पता नहीं क्या था, क्या आवाज़ आया पहले इसका, आपने शायद कुछ भी समझ नहीं आया यार। हा? कुछ भी समझ नहीं आया क्या हुआ और क्या नहीं। कैप्चर हुआ पहले नीचे था, एकदम ऊपर ही है भाई, एकदम घुमाते तो एक बार। गाइस ये यार देख सकते हो, एंड अपन यहाँ से अब जाने वाले हैं क्योंकि बहुत ही गड़बड़ लग रहा है यार मेरे को। भाई भी अपना बहुत डरा हुआ है यार, क्योंकि शाम के टाइम पर आता था वो यहाँ पर, और आज अचानक भाई एक बार कैमरा घुमा दे एक बार, रात के टाइम पर उसे आना पड़ा हम लोगों के कारण। अरे भाई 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 यार भाई कैप्चर का ये कैसे हुआ? ये डर लगने लगा अब तो बहुत ज़्यादा। भैया चलो यार चलते हैं यार। भाई डरो मत, टेंशन मत लो। नहीं, डरना नहीं भाई, भाई मैं हूं ना, डरना मत, ऊपर वाला साथ में ना। दोस्तों आप लोगों की दुआ है। दोस्तों मैं आपसे लास्ट में बोल रहा हूं, दोस्तों मेरे चैनल को जिन भाइयों ने सब्सक्राइबर नहीं किया हो वो भाई चैनल को सब्सक्राइबर कर लें, केएल हॉन्टेड स्टोरी। दोस्तों आप लोगों को प्यार बना रहे। दोस्तों हमें और मोटिवेट करने के लिए आप अच्छे से कमेंट्स कीजिए, जिससे और हम अच्छी जगह जा सके। दोस्तों मुझे घबराहट हो रही है, क्यों? अरे भाई इधर भी कुछ सफ़ेद सफ़ेद दिखाई दे, एकदम चमकीला जैसा, पता नहीं क्या ये छलावा कर रहा है, यहाँ रुकना बेकार है अब। भाई इधर देखा ना, मैं बोला ना आपको, क्या आवाज़ थी? हाँ भाई घुमा दे, और चार तरफ घुमा दे। भैया वापस आ जाओ, मैं बोल रहा हूँ ना बहुत खतरनाक है ये। तो यार गाइस हम लोगों को यार यहाँ से चलना पड़ेगा, बारिश और भी तेज़ हो रही है। देखो पानी गिर रहा है दोस्तों, अब 1 बजे भाई पूरी कार ऊपर खड़ी है, तो भाई को लेके आप साथ में दिखा के लेके जाएंगे। दोस्तों भाई एक बार कैमरा कैप्चर कर दे, मेरे को, मेरा दिल नहीं मान रहा, मुझे लग रहा है कुछ ना कुछ ऐसा लग रहा है। और भाई छोटू मैं एक बात और बोल देना चाहता हूँ इनसे, जो कोई भी यहाँ पे रूह आत्मा, जो भी कोई जिंद भूत प्रेत परई आत्मा कोई भी हो, आप सभी से मेरा हाथ जोड़ के निवेदन, हमारे पीछे निवेदन है आपसे, हमारे पीछे मत आइएगा। जो भी कोई हो, हम आपकी जगह आए हैं, हम आपको मैसेज करने के लिए आए थे, और आपने अपने आप को थोड़ा बहुत उनको दिखाया, आप यहाँ पे हो। जो भाई सागर भाई आजा, इन भाइयों ने बताया उस हिसाब से हमें कुछ लगा यहाँ पे, और हकीकत में ही दोस्तों, हकीकत में ही भाई छलावा कर रहा है वो, कुछ भी नहीं है, चारों तरफ सिर्फ कीड़े हैं और बरसात हो रही है। सब आवाज़ आया यार ये पीछे से। मैं तेरे को बोला ना कुछ है। भैया यार ये हम लोगों को यार पागल कर देगा यार, जो भी चीज़ है यार। अब नहीं हो रहा यार मेरे से। दोस्तों देखिए ये बहुत शुद्ध जगह है, लेकिन कई ऐसी आत्मा होती है जो बेमौत मारी जाती है। दोस्तों वही आत्मा भटकती है, जो बेमौत मारी जाती है। एक्सीडेंट में फांसी लगा के जो बेमौत मारी जाती है, यानी उसका टाइम नहीं आया वो मरने का, तो दोस्तों वो आत्मा यहाँ पे भटकती है। चल भाई आजा भाई, कैमरे घुमा दे एक बार, कैमरे को। तो गाइस यार चलो अपन भी चलते हैं भाई, पानी आराम से हम चलना चाहेंगे, और जितना हो सके दोस्तों आपका प्यार हमारे ऊपर हमेशा बना रहे। दोस्तों
रात को आता हूँ मैं कैसे कितनी लेट आता हूँ दोस्तों। देखिए कितना पानी, पूरे जूते बरसात पानी भीग गए। चलो दोस्तों ठीक है, बाय बाय, गुड नाइट। अगले वीडियो में आपसे मिलेंगे और अच्छी वीडियो लेके। धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा हो सके दोस्तों मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। धन्यवाद, गुड नाइट। जय राम जी की जय, भारत, जय हिंद।